दोस्तों, कौन सी गाड़ी में पुष्पा चंदन की लकड़ी को लेकर जा रहा है? आओ देखते हैं। मुझे तो लगता है यही वो ट्रक है जिसमें पुष्पा भाऊ चंदन की लकड़ी को लेकर जा रहे हैं, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। ट्रक तो रास्ते में ही एक्सीडेंट हो गया।